असली पहलवान की पहचान अखाड़े में नहीं जिंदगी में होए, ताकि जब जिंदगी तुम्हें पटके तो तुम फिर खड़े हो और ऐसा दाव मारो कि जिंदगी चित हो जाए। रेस में कोई खेल नहीं, ये वो दंगल है जो इंसान अपनी जिंदगी में अपने आप से लड़ता है। असली रेसलर वो नहीं होता जो मेडल उठाए, असली रेसलर वो होता है जो जिंदगी से लड़े और उसे हराए। Big